इस वीडियो में हम लैपटॉप में एसएसडी इंस्टॉल करना सीखेंगे। तो नॉर्मली जो मैं एचडीडी से जब हम बूट करते हैं सिस्टम को तो 30 सेकंड नियर अबाउट ले लेते हैं, 20 सेकंड्स ले लेता है। तो जब हम एसएसडी लगाएंगे तो क्या थोड़ा फास्ट हो जाता है, स्पीड इंक्रीज़ होती है, बूटिंग स्पीड इंक्रीज़ होती है और सॉफ्टवेयर भी सही तरीके से वर्क करता है। मैंने ऑनलाइन एसएसडी और एसएसडी केस मंगवा लिया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। 128 GB शुरू हो जाता है एसएसडी और 1 TB 2 TB तक जाता है। तो मैंने 256 GB की मंगाई है। तो जो इसकी स्पीड कंपनी ने मेंशन की है 6 GB पर सेकंड के हिसाब से स्पीड देती है। ये जो हम नॉर्मली हार्ड डिस्क लगाते हैं तो उसकी स्पीड होती है 150 MB, 200 MB, 300 MB और इसकी एसएसडी की स्पीड जो आ रही है 6 GB पर सेकंड के हिसाब से आ रही है। सेकंड मंगाया मैंने एसएसडी केस, तो ये डीवीडी के राइटर के जैसे होता है जो लैपटॉप में इंस्टॉल आता है। इसके साथ हमें मिला एक स्क्रू ड्राइवर और 4 स्क्रू मिले हैं जो हमारे एसएसडी को फिक्स करेगी। जिन लैपटॉप में डीवीडी राइटर नहीं लगा होता है तो हमें उसका क्या होता है, हार्ड डिस्क रिप्लेस करना पड़ता है एसएसडी के साथ। आप वीडियो में देख ही पा रहे होंगे, एक मेटल केस की तरह होता है। इस केस में 2 SATA कनेक्टर होते हैं, एक में हम हार्ड डिस्क अटैच करेंगे और दूसरा हमारे मदरबोर्ड में लगेगा, जो लगा होता है उसमें अटैच होगा। तो मैं इसमें हार्ड डिस्क लगा के दिखा देता हूँ। तो इसमें हार्ड डिस्क लगाने के लिए पहले ऊपर जो जहाँ SATA पोर्ट है उसमें हमने अपना हार्ड डिस्क लगा देना है। तो वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाएगी तो एंड तक बने रहें। तो इसमें आपको मैं विंडो कैसे इंस्टॉल करते हैं उस प्रोसेस के बारे में भी बताऊंगा इसी वीडियो में। जो साथ में स्क्रू आए थे वो भी लगा देना ताकि हमारा एसएसडी हिले ना। लैपटॉप में से इसका वो निकालेंगे डीवीडी राइटर, तो उसके लिए एक पेज लगा हुआ था, उस पेज को निकाल लेना हमने। तो मैं उस पेज को खोल लेता हूँ। पेज निकालने के बाद ही जस्ट हमने इसको पुल कर लेना बैक की तरफ को, तो ये बाहर निकल जाएगा। ये हमारे लैपटॉप में डीवीडी राइटर होता है, वो है ये। तो सेम टू सेम होता है जो हमने मंगाया है। तो हमने निकालना है इसमें से जो प्लास्टिक पार्ट है डीवीडी राइटर में से, तो आराम से निकालना है। ये बहुत इसमें क्लिप लगे होते हैं, टूट ना जाए। तो नॉर्मली इसमें लगा देना है क्लिप को। अब यानी कि अगर आपका क्लिप टूट जाता है तो आप थोड़ा सी फेविक्विक से हेल्प से इसको आप जोड़ सकते हो। ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा लगाना है, कहीं सेंटर में लगा देना ताकि ये हिले और गिरे ना। तो इससे क्या होता है, फिक्स हो जाएगा आपका। जैसे मैंने डीवीडी राइटर निकाला था वैसे इसको हमने अपन लगा देना है और स्क्रू टाइट कर देना है ताकि ये हिले ना। इसमें जो पहले विंडो थी विंडो 10 थी, तो अब इसमें विंडो 11 करेंगे। तो मेरे पास पेन ड्राइव बूटेबल बननी पड़ी है तो मैं इसमें लगा दूँगा। उससे पहले मेरे को सिस्टम ऑन करके चेक कर लेंगे कि हमारा एसएसडी जो इंस्टॉल हो चुका है कि नहीं। जिस पीसी पर डबल क्लिक करेंगे देख पा रहे हो कि यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, मेरी पेन ड्राइव शो कर रही है बूटेबल वाली। तो सेकंड मेथड के आप जाएंगे, जिस पीसी पे राइट क्लिक करके मैनेज पे क्लिक करेंगे, वहाँ से डिस्क मैनेजमेंट में जाएंगे। लोडिंग लेगा सारे डिस्क जितने भी इंस्टॉल है इसमें। आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि जो ब्लैक जो आ रहा है बाहर, ये हमारा एसएसडी का अनलोकेटेड स्पेस है क्योंकि हमने इसका कोई पार्टीशन नहीं की है। तो जब हम विंडो इंस्टॉल करेंगे उसके अंदर इसकी पार्टीशन भी करेंगे। तो आप एंड तक बने रहना क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है। सिस्टम को अब रिस्टार्ट करेंगे विंडो इंस्टॉल करने के लिए। बायोस की सेटिंग कर लेनी है, तो मैं वीडियो बना दूंगा बायोस के बारे में भी। तो अब यहाँ पे सिंपली मेरा बूट हो चुका है। नेक्स्ट इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है, विंडो के सेटअप स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें 2 विंडो है, विंडो 11 प्रो और इंटरप्राइज। तो मैंने विंडो 11 प्रो इंस्टॉल करना है। सिलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, चेक बॉक्स पे ओके करना है। आगे 2 ऑप्शन आती है, पीरियड और कस्टम पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे पास जो हार्ड डिस्क इंस्टॉल की है हमने एसएसडी वो शो कर रहा है। डिस्क हम सिलेक्ट करेंगे, न्यू बनाएंगे, अप्लाई कर देना है ओके। मैं सिंगल ड्राइव बना रहा हूँ, आप चाहे तो मल्टीपल भी बना सकते हो। हम देख ही रहे हो एक डिस्क बन के 3 पार्टीशन हो गया, एक सिस्टम है, दूसरा रिजर्व है, तीसरा प्राइमरी है। तो प्राइमरी वाले में हम विंडो इंस्टॉल करेंगे। सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, तो विंडो का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। थोड़ा लेंथी होता है, तकरीबन 20 मिनट्स या 15 मिनट्स लेगा इंस्टॉल करने में, डिपेंड करता है आपका ये यूएसबी स्पीड पे भी। तो मैंने वीडियो फास्ट फॉरवर्ड कर दिया ताकि जल्दी आपको मैं आगे भी एक्सप्लेन कर सकूँ। अगर आपको विंडो 11 का सेटअप चाहिए तो मैं एक ही वीडियो बना दूंगा, बस आई बटन पे लिंक लगा दूंगा, आप वहाँ से आप उसको चेक करके आप डाउनलोड कर सकते हो और इंस्टॉल भी कर सकते हो। तो मेरा इंस्टॉल हो चुका है, विंडो तो रेडी होने का स्टार्ट है। मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ वीडियो को। तो यहाँ पे हमारा नॉर्मल स्टार्ट हो चुका है। तो मैंने यहाँ से अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, इंडिया। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
यहाँ से अपने कीबोर्ड का लेआउट सेलेक्ट कर लेना है यूएस। आप चाहे तो अपने हिसाब से सेट भी कर सकते हो कुछ और भी। तो कीबोर्ड पे जाके अगर आपने ऐड करना है मल्टीपल कीबोर्ड तो ऐड लेआउट पे क्लिक करके और भी सॉल्व कर सकते हो। मैं स्किप कर रहा हूँ। नेक्स्ट इंटरनेट से कनेक्ट करने को कहेगा, आप कनेक्ट भी कर सकते हो पर मैं अभी नहीं करूँगा। आई डोंट कनेक्ट पे क्लिक कर दिया है। अगर आप फिर यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, कंटिन्यू विदाउट सेटअप, इंटरनेट सेटअप और कनेक्ट नाउ। कनेक्ट नाउ पे क्लिक करोगे फिर आपको वहीं ले जाएगा जिधर आपने कनेक्ट करना चाहते हो इंटरनेट से। तो मैंने करना नहीं है, डोंट नाउ। तो सेटअप विदाउट इंटरनेट सेटअप। तो मेरा विंडो जो है तो तकरीबन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। तो पीसी का नेम देना है यहाँ पे, किस नाम से आपने पीसी या यूज़र बनाना है। यूज़र का नाम और पासवर्ड एंटर कर देना है। पासवर्ड टाइप भी कर देना है, यहाँ पे कंफर्म कर देना है ताकि हमारा जो पासवर्ड है सही हो। उसके बाद हमारे पास न्यू ऑप्शन आ रही है कि आप चाहे तो इसमें सिक्योरिटी क्वेश्चन है कि अगर पासवर्ड भूल जाओ तो आप रिकवर कर सकते हो। तो 3 क्वेश्चन होते हैं, तो आपने वो चेक कर लेना है। आपको जो भी डिज़ायर लगता है अपने हिसाब से रख लेना है। कुछ डिवाइस की सेटिंग्स होती हैं, आपने देख लेना है। प्राइवेसी सेटिंग्स में जाके जो आप अगर ऑन करना ऑन कर सकते हो, ऑफ भी कर सकते हो। तो नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। उसके बाद यूज़र क्रिएट हो चुका है हमारा। ये इंट्रोडक्शन आता है जब यूज़र क्रिएट हो जाता है। तो अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट कर सकते हो। आपको सब्सक्राइब कर लेना। तो हमारा विंडो इंस्टॉल हो चुका है, विंडो 11। तो मैं आपको सिस्टम को रजिस्टर करके दिखाता हूँ कितना टाइम लगता है पहले से और अभी में। तो ये स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। कमेंट करके बताओ SSD ठीक है कि हार्ड डिस्क। मेरे हिसाब से हार्डली 10 से 11 सेकंड लग गए होंगे स्टार्ट होने में।